अगर आपके पास भी रॉयल एनफील्ड की क्लासिक मीटियोर 350 या बुलेट डबल डिस्क की जितनी भी बाइक हैं, अगर उसमें ब्रेक्स इशू से परेशान हैं तो पहला अपने कैलिपर का अलाइनमेंट, कहीं कैलिपर डिस्प्ले में टच तो नहीं हो रहा है। और दूसरा है जो बूस्ट दिख रहा है आपको, बिफोर बूस्ट और मॉडिफाइड बूस्ट, यही मॉडिफाइड पार्ट आपको अपनी गाड़ी में डलवाना है। उसके बाद आपकी गाड़ी का ब्रेक का प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा।